बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो रमज़ान स्पेशल में इफ्तार के लिए आज मैं बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी बनाकर आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चिकन रोस्ट जो कि बहुत ही मज़े का बड़ा ही शानदार बनाकर हम तैयार करेंगे। बाहर से हल्का हल्का क्रिस्पी, अंदर से बहुत ज़्यादा मॉइस्ट, जूसी, मसालेदार और बनाने में इतना आसान कि अगर आप रेसिपी को फुल वॉच करेंगे तो एक ही मर्तबा बनाने में आप यकीन माने इतना कुछ ज़बरदस्त आप चिकन बनाकर तैयार करेंगे कि अगर आप मेहमानों के सामने मटन, बीफ और ये चिकन के पीस रखेंगे तो मेहमान जो है वो चिकन के पीसेस को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। ये इतना मज़े का जो चिकन है बनके तैयार होता है। और सबसे बड़ी बात ये कि ब्लड का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। तो जल्दी से रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने 2 चिकन के पीस लिए हैं, बड़े वाले थाई का पीस भी इसके साथ ही है। हमने इसको हल्का सा मैंने वॉश किया है। इसके बाद जी हम इसके ऊपर अच्छी तरह से गहरे गहरे डीपली हम कट लगा लेंगे ताकि जो मसाले हम लगाएं वो अच्छी तरह से चिकन के अंदर तक चले जाए। तो इस तरह से हमने इसके ऊपर कट लगा लिए हैं। अब हम जी इसके ऊपर लगाएंगे सिरका, तकरीबन 2 से 3 टेबल स्पून के करीब हम सिरका लगाएंगे और तकरीबन हम इतना पानी इसमें डाल देंगे जो कि अच्छी तरह से ये पीसेस जो है ये डिप हो जाए। और तकरीबन हम 10 से 15 मिनट के लिए इसको सिरके वाले पानी में डुबो के रखेंगे ताकि जो ब्लड है एक्स्ट्रा वो सारा इसमें से निकल जाए। इसके साथ जी हम एक देगची में या किसी भी कढ़ाई में आप पानी लेंगे, तकरीबन 1 गिलास पानी हम लेंगे। उसमें थोड़ा सा नमक, दालचीनी, 2 लहसुन के जवे और थोड़ी सी दालचीनी डालकर हम इसमें शामिल कर देंगे और 1/4 टीस्पून हम इसमें हल्दी का शामिल कर लेंगे। तो चिकन के जो पीस हैं इनको हमने अच्छी तरह से वॉश करने के बाद इसमें हमने डाल देना है और इसको चूल्हे पे चढ़ा देना है। तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए हम इसको पकाएंगे। और इसके साथ ही हम यहाँ पर इसके लिए हम तैयार कर लेते हैं जो मसाला हमने इसके ऊपर इसकी कोटिंग करनी है। तो तकरीबन मैंने आधा कप दही लिया है। इसमें 1 टीस्पून नमक शामिल करेंगे, हाफ टीस्पून सुरख मिर्च शामिल करेंगे और 1 टीस्पून मैं कुटी हुई लाल मिर्च शामिल करूँगी। अगर आप चाहें तो मसाले अपनी टेस्ट के हिसाब से भी शामिल कर सकते हैं। सूखा धनिया पाउडर 1 टीस्पून और 1/4 टीस्पून यहाँ पर मैं ज़रदा फूड कलर यूज़ कर रही हूँ। इसके साथ जी हम इसमें शामिल करेंगे खुश्क धनिया साबुत वाला, हाथों से मसल कर हम इसमें शामिल कर देंगे। उसके साथ जी मिक्स गरम मसाला मैंने हाफ टीस्पून शामिल किया है। इसके साथ जी हम इसमें शामिल करेंगे कसूरी मेथी 1 टेबल स्पून और इसके साथ जी हम इसमें शामिल कर देंगे 2 टेबल स्पून हम इसमें बेसन शामिल करेंगे और 2 टेबल स्पून हम इसमें मैदा शामिल करेंगे। तो जी हम इसको अच्छी तरह से अब हमने मिक्स कर लेना है ताकि एक ज़बरदस्त सा बैटर जो है ये हमारे पास बनकर आ जाए। अच्छा जी, यहाँ पर हमने इसमें दही शामिल किया है। अगर आपको लगे कि ये बहुत ज़्यादा थिक है और ये मिक्स नहीं हो रहा तो आप इसमें थोड़ा सा पानी जो है वो भी शामिल कर सकते हैं। और अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तकरीबन 3 से 4 मिनट के लिए हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे ताकि ये अच्छी तरह से जो स्पाइसेस है सारे इसके अंदर मिक्स हो जाए और ये थोड़ा सा फ्लफी सा हो जाए। तो जी इसके बाद जो चिकन के पीस हैं तकरीबन उनको भी रखे हुए 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम जी इनको निकाल लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर मैंने चिकन को 15 मिनट के लिए गलाया है ताकि अच्छी तरह से ये टेंडर हो जाए। इसके बाद जो हम इसको निकालेंगे और चिकन स्टॉक जो हमारे पास बच गया है इसकी आप राइस भी बना सकते हैं या किसी भी वेजिटेबल में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसको ज़ाया मत कीजिएगा। तो जी इसके साथ हमने जो बैटर बनाया हुआ था इसके साथ हम इसकी कोटिंग करेंगे और चिकन के अंदर जो हमने कट्स लगाए हुए थे हमने तमाम बैटर को इस तरह से अंदर तक लगाना है ताकि जो चिकन है अंदर से भी जो अच्छी तरह से मॉइस्ट बन के तैयार हो, बड़ा ही नरम और जूसी बने और जो मसाले हैं वो सारे अंदर तक अब्जॉर्व हो जाए। इससे क्या होगा कि हमारा जो चिकन है बड़ा ही ज़बरदस्त किस्म का बन के तैयार होगा। और हमने बैटर को दोनों पीसेस पर अच्छी तरह से इसकी कोटिंग कर लेनी है और ऑयल को हमने अच्छी तरह से गर्म कर लेना है। और इसी तरह से हमने ये जो पीसेस तैयार किए हैं इसको ऑयल में ड्रॉप कर देना है और जो ही हमने इन पीसेस को ऑयल में ड्रॉप करना है हमने फ्लेम को लो टू मीडियम कर देना है ताकि ये अच्छी तरह से पक सकें। अगर हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करेंगे तो इनकी जो बाहर वाली जो कोटिंग है वो बड़ी ही ज़बरदस्त हल्की हल्की क्रिस्पी बन के तैयार होगी और जो चिकन है वो अंदर से बहुत ज़्यादा नरम मुलायम, बड़ा ही जूसी मॉइस्ट किस्म का बन के तैयार होगा। यकीन माने कि अगर आप इस तरह से इस रेसिपी को फॉलो करके चिकन के पीस के बनाएंगे तो आप बाज़ार से चिकन पीस खाना बिल्कुल भूल जाएंगे, घर में ही बनाएंगे। और सबसे बड़ी बात ये कि आपने देखा है कितने आसान तरीके से हमने इसको बनाया है, कोई भी झंझट हमें नहीं उठाना पड़ा, आसानी से हमने इसको बना के तैयार कर लिया है। टोटली आप 10 से 15 मिनट में ये चिकन ब्रोस्ट बनाकर तैयार कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको प्रेशर कुकर में 3 मिनट जो है वो विसल चला के
उसके फ़ौरन बाद इसको मैरिनेट करके आप इसको पका सकते हैं बगैर स्टेज ये हुए। और यकीन माने इतना कि ज़बरदस्त ये चिकन रोस्ट बन के तैयार होगा। और माशाल्लाह से आप इसकी लुक चेक कर सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का कलर इसका आया है, क्योंकि हमने इसमें ऑरेंज फूड कलर जो है वो शामिल किया था, जिससे बहुत ही ज़बरदस्त ये बन के तैयार होगा। और यकीन माने इसकी लुक बहुत ही अच्छी आएगी। ये देखिए माशाल्लाह से अगर आप मेहमानों के सामने रखेंगे तो वाकई मेहमान खाकर आपकी इतनी तारीफ़ें करेंगे कि इतना कुछ ज़बरदस्त बनाया है कि बाज़ार से भी अच्छा, पहचान नहीं पाएंगे कि आपने ये घर में बनाया है या बाज़ार से मंगवाया है। माशाल्लाह से इसकी लुक चेक करें, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ज़्यादा टेंडर, बहुत जूसी, बड़ा ही मज़े का लेविश स्टाइल के चिकन पीस जो है ये बन के तैयार हुए हैं। आई होप कि ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जज़ाकल्लाह। तो माशाल्लाह से ये देखिए, अभी मैं इसको तोड़ के भी दिखाती हूँ, पहले इसकी लुक चेक करें। ये देखिए बहुत ही ज़बरदस्त, बाहर से हल्का हल्का क्रिस्पी है और अंदर से तो बहुत ही जूसी है। देखिए मैं आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए बहुत ही नरम, और ये देखिए ब्लड का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। बिल्कुल ज़बरदस्त किस्म का चिकन जो है ये बनके तैयार हुआ है। ये देखिए बिल्कुल जूसी अंदर से। तो अफ्तार के लिए इतनी इजी और बेहतरीन रेसिपी कोई और नहीं हो सकती। तो मुझे इजाज़त दे इसके साथ। अल्लाह हाफ़िज़।